Hello and welcome to the Ministry of Social Science. My name is Vivek Pandya and today we are going to resume the course on the class 9 history, and we were discussing the French Revolution. So in the first video, you would have seen that we talked about the economic condition of France, how the treasury of France was exploited because of the freeing of the added war expense for freeing the American colonies, then for maintaining the Palace of Versailles, then the society, how the French society was lined up in the 18th century. Society was divided on the basis of estates, first estate, second estate, third estate, then the tax structure of France, how the different type of taxes were collected by the first and the second estate, and all these taxes were paid only by the third estate. And you would also remember this photograph where the feudal lord sits here like a spider. He traps the peasants, and he wants whatever the peasants are having, the minimal things which they have, he wants. So this was the economic condition of France. And at this time, there was another problem. Now, look at this word. Now we are going to talk about the subsistence crisis. So if you remember the geography lessons of 8th standard, you would know that subsistence agriculture was one of the practices in India. Now, what is the meaning of subsistence? Subsistence means to meet your basic needs. To meet your basic needs. Whatever you need for your existence, that should be met. So, aapko zinda rehne ke liye jitna khana aur jitna pani chahiye, that is known as subsistence. Agar ye cheez nahi mil rahi hai, this situation is known as subsistence crisis, the existential crisis in France. Now, how did it happen? It happened because of various reasons. One of the reasons was there was an increase in the population from 23 million in 1715 to about 28 million in 1789. Now you would know that 1 million equals to 10 lakhs of people. So agar 50 lakhs of people agar extra added agar wahan pe aa raha hai, to uske wajah se kafi sare problems ho sakte. To what type of problem? How could this increase in problem create, how could the increase in population create so many problems? So usme aisa hai ki France us time pe ek chota sa country tha, and that country was growing the food for its entire population. उस टाइम पे ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन के चैनल्स आज के जैसे नहीं थे कि अगर कहीं पे फूड की अगर शॉर्टेज है तो कोई दूसरा कंट्री उनको फूड ला के दे देगा या सप्लाई कर देगा, हेल्प करेगा. तब ऐसा कोई सिचुएशन नहीं था. सो द प्रोडक्शन ऑफ ग्रेन्स ऑफ योर ओन कंट्री शुड मीट द रिक्वायरमेंट्स ऑफ योर पॉपुलेशन. ये बैलेंस होना चाहिए ना. अगर आपका पॉपुलेशन बढ़ रहा है, अगर उसी पेस पे अगर आपका जो फूड ग्रेन्स का जो प्रोडक्शन है अगर वो नहीं बढ़ा, तो आप ये डिमांड को मीट नहीं कर पाओगे. बिकॉज ऑफ द रैपिड इंक्रीज इन डिमांड्स देर विल बी अ शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स. ओके, एंड बिकॉज ऑफ दैट शॉर्टेज होगा क्या? प्राइस राइज होगा. हाउ? नाउ इकोनॉमिक्स का एक सिंपल सा प्रिंसिपल है, इफ देर इज अ इंक्रीज इन डिमांड देन द प्राइस इज ऑलवेज इंक्रीज. मतलब कि इमेजिन करो कि आपके क्लासरूम में 50 लोग बैठे एंड नन ऑफ देम हैव अ पेन, एंड दिस इज़ एन एग्जामिनेशन हॉल, और मैं 10 पेन्स लेके आऊँगा, तो 10 पेन्स लेके मैं अगर मैं सेल करने निकलूँगा तो 10 पेन्स भले 5 रुपी के पेन होंगे, लेकिन जिस जिसको भी एग्ज़ाम लिखना है उनको डिमांड है अभी, उस चीज़ का ज़रूरत है अभी, तो वो लोग 5 रुपी के पेन के लिए भी 50 रुपीज़, 500 रुपीज़ कुछ भी दे सकते हैं. ओके, सो दिस कैन इंक्रीज द प्राइस ऑफ एनी प्रोडक्ट. तो इकोनॉमिक्स का सिंपल सा प्रिंसिपल है, एंड बिकॉज ऑफ द शॉर्टेज ऑफ फूड, बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन द पॉपुलेशन, prices of the food items, जो staple food items थे उनके like bread, it increased rapidly. चलो ठीक है, prices बढ़ रहे समझ में आता है. मे बी कुछ इसको कोप अप करने के लिए बहुत बार गवर्नमेंट ऐसा करती है कि लोगों के वेजेस भी बढ़ जाते हैं, बट वट हैपन इन फ्रांस वॉज मोस्ट वर्कर्स दे वर एम्प्लॉयड इन द लेबरर्स एज लेबरर्स इन वर्कशॉप्स एंड दे हैड फिक्स्ड वेजेस, और इनका वेजेस इंक्रीज नहीं हुआ. नाउ इफ द प्राइस इज राइजिंग एंड द वेजेस आर नॉट इंक्रीजिंग, तो फिर वो लोग खाना कैसे खाएंगे? And because of this, there was an increased gap between the rich and the poor. Because rich people, they could easily gain whatever they want. Or rich people aur zyada rich ho rahe the because they were the ones who were selling the food articles. Upar se wo log taxes bhi collect kar rahe the. So this was the reason why, because of which, there was a situation of subsistence crisis in France. Now look at this flow chart. This is a flow chart where it shows how a subsistence crisis happens. अभी ये कोई भी कंट्री की बात है, अगर वहाँ पे हार्वेस्ट अगर बुरा है, इफ़ द हार्वेस्ट इज़ बैड, व्हाट विल हैपन?
there will be a scarcity of grains, and because of that the food prices would increase. जस्ट अभी हम लोग ने देखा डिमांड एंड डिमांड एंड सप्लाई की वजह से. नाउ व्हाट हैपेंस बिकॉज ऑफ द राइजिंग ऑफ फूड प्राइसेस, द पुअर पीपल दे कैन नो लॉन्गर बाय देयर ओन फूड. अब इससे दो चीज़ें, एक तो फूड रायट्स हो सकते हैं. फूड रायट्स, पीपल वुड स्टार्ट फाइटिंग फॉर अक्यूमुलेटिंग देयर फूड. उनको खुद का खाना खाने के लिए वो किसी के भी साथ जाके किसी को भी सर भी फोड़ सकते हैं. भूखा इंसान कुछ भी कर सकता है. या फिर अगर कोई इंसान को वायलेंस नहीं करना होगा तो क्या होगा, दे बॉडीज वुड गेट वीकर, उनके बॉडीज वीक हो जाएंगे, एंड बिकॉज ऑफ दिस एपिडेमिक डिजीजेज स्प्रेड हो सकते हैं. फूड रायट्स की वजह से भी डिजीजेज स्प्रेड हो सकते हैं, बिकॉज मेनी पीपल पीपल कुड बी लाइंग डेड ऑन द फ्लोर, ऑन द ऑन ऑन एनी वेयर. तो डिजीजेज स्प्रेड हो सकते हैं एंड इट कुड इंक्रीज इन द नंबर ऑफ डेथ्स. तो ये एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस था, एंड दिस इज द एंटायर कोर्स ऑफ अ सबसिस्टेंस क्राइसिस. इट कैन हैपन एनी वेयर, इवन राइट नाउ इन इंडिया ड्यूरिंग द कोरोना वायरस दिस कैन हैपन. अगर हमारे कंट्री के अंदर भी आज जो डेली वेज वर्कर्स है बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन, अगर उनको अगर खाना नहीं मिला, डेली वेज वर्कर्स वो लोग रोज़ काम करते, रोज़ खाना खाते. नाउ 22% ऑफ द अर्बन पॉपुलेशन इज अनएम्प्लॉयड राइट नाउ. तो दिस इज अ सिचुएशन दैट कैन जनरेट. आपको पता होगा कि अभी ग्रोसरीज और वो सब कितना डिफिकल्टली हम लोग को मिल रहा है. तो दिस कैन लीड टू अ फूड क्राइसिस इन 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 इंडिया ऑल्सो. तो ये सबसिस्टेंस क्राइसिस का चीज़ कहीं पे भी हो सकता है. सो दिस वॉज वॉट हैपन्ड इन फ्रांस, एंड देन केम अ न्यू टाइम, अ न्यू अराइवल. वॉट हैपन्ड वॉज द पीजेंट्स एंड द वर्कर्स, दे वर पार्टिसिपेटिंग इन द रिवोल्ट्स. दे वर दे हैड प्रॉब्लम्स लाइक द इंक्रीजिंग इन द टैक्सेस, द फूड स्कैर्सिटी, दे हैड सो मेनी प्रॉब्लम्स, बट दे लैक द मीन्स ऑफ प्रोग्राम्स टू कैरी आउट अ फुल स्केल रिवोल्यूशन. उनको एक सोशल ऑर्डर को और इकोनॉमिक ऑर्डर को चेंज करने के लिए उनके पास उतने रिसोर्सेस नहीं थे. सो दिस वॉज लेफ्ट विद इन अ ग्रुप फ्रॉम द थर्ड एस्टेट, जो लोग थोड़े वेल्दी थे. सो द फर्स्ट क्वेश्चन अराइजेज इज कि ये लोग वेल्दी बने कैसे. सो द एमरजेंस ऑफ मिडिल क्लास वॉज विटनेस ड्यूरिंग द 18th सेंचुरी. और इनका ये जो मिडिल क्लास जो थे, पहले तो हम लोग ने देखा पीपल वर आइदर पुअर और आइदर दे वर रिच. तो ये मिडिल क्लास कहाँ से आया? सो दीज पीपल दे जनरेटेड देयर वेल्थ थ्रू एक्सपांडिंग ओवरसीज ट्रेड, एंड दे वर ऑल्सो मैन्युफैक्चरिंग गुड्स लाइक द वुलन एंड सिल्क टेक्सटाइल्स विच दे एक्सपोर्टेड, और दे वर बॉट बाय द रिचर मेंबर्स ऑफ द फ्रेंच सोसाइटी. तो ये लोगों को काफ़ी सारा पैसा मिला था, एंड दे बिलोंग टू द थर्ड एस्टेट. तो पीजेंट से अलग थे ये लोग, और इतने इतने रिच भी नहीं थे लाइक द वेल्दी पीपल लाइक द क्लर्जी एंड द नोबेलिटी. ये लोग इतने इतने ज़्यादा रिच भी नहीं थे, बट दे वर नॉट एज पुअर एज द पीजेंट्स एंड आर्टिसंस. तो इनका एक सोशल स्टेटस कुछ अलग था. तो दीज पीपल केम टू बी नोन एज द मिडिल क्लास पीपल. और इनको छोड़ के यहाँ पे और प्रोफेशनल्स थे हु डिड नॉट बिलोंग टू नोबेलिटी, हु डिड नॉट बिलोंग टू द पीजेंट्स. तो ये ऐसे प्रोफेशनल्स थे लाइक द लॉयर्स, लाइक द एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स. तो दीज वर द पीपल हु वर द न्यू फेसेस. ये मिडिल क्लासेस थे एंड इनके आइडियाज़ कुछ और थे. ऑल दीज एजुकेटेड पीपल दे बिलीव दैट द ग्रुप दैट नो ग्रुप इन द सोसाइटी शुड बी प्रिविलेज्ड बाय बर्थ. नो बडी शुड एन्जॉय द प्रिविलेजेस बाय बर्थ. ऐसा कैसे कि आप लोग पैदा हुए रिच फैमिली में तो आपको ज़्यादा अच्छा मिलेगा, हमको बुरा मिलेगा, ऐसा सब क्यों? सो दीज आर द पीपल हु आर अगेंस्ट द प्रिविलेजेस बाय बर्थ. और लोगों को ये लोग ऐसा बोलते थे द पीपल्स सोशल पोजिशन मस्ट डिपेंड ऑन ऑन मैरिट. आप मैरिट के बेसिस पे जज करो कि कौन कैसा है, कौन कितना अच्छा है. एंड दिस एनविसाज्ड एन एंड टू द प्रिविलेजेस. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म एनविसाज? नाउ टू एनविसाज, ये जो वर्ड है इसके लैटिन रूट्स है. एनविसाज होता है, फिर एनविजन होता है. व्हाट इट मीन्स इज टू विजुअलाइज, टू इमेजिन थिंग्स विच डू नॉट एग्जिस्ट एट दैट टाइम. सो द ग्रोइंग ऑफ मिडिल क्लास एनविसाज्ड एन एंड टू प्रिविलेजेस, मतलब कि इसने एक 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 रास्ता दिखाया. द ग्रोथ ऑफ मिडिल क्लास शोड अ वे टू एंड प्रिविलेजेस. हाउ? बिकॉज ऑफ द फिलोसोफर्स. सो देर वर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिलोसोफर्स इन फ्रांस. आई हैव ऑल्सो मेंशन द मीनिंग ऑफ द टर्म एनविसाज्ड हियर. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट अंडरस्टैंड द मीनिंग हेडिंग्स के मीनिंग अंडरस्टैंड करो, यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड वॉट इट मीन्स एंटायर टॉपिक क्या क्या कहना चाहता है. एंड इट एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. हाउ डिड द ग्रोथ ऑफ मिडिल क्लास एनविसाज्ड एंड एंड टू द प्रिविलेजेस? दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अ 5 मार्क क्वेश्चन. सो दे वर ऑल्सो अदर फिलोसोफर्स, दे हैड डिफरेंट टाइप ऑफ आइडियाज, एंड दे वर ट्राइंग टू पुश दिस आइडियाज इन द फ्रेंच सोसाइटी बाई राइटिंग डिफरेंट टाइप ऑफ नॉवेल्स एंड बुक्स. सो
These ideas of envisaging a society based on freedom and equal laws were put forward by these philosophers like John Locke, then Jacques Rousseau, and then Montesquieu. All these people, these were the philosophers who put forward different type of ideas. So this was a book to treatise of the government. Now again, what is the meaning of treatise? Treatise is something where the norms for the government are laid down. It is a written work dealing with formally or systematically with a subject how the proceedings should follow. It's like a constitution. So constitution mein jaise rules and regulations likhe hote, iske andar bhi rules and regulations likhe the. And in this, Locke sought to refute the doctrine of the divine and absolute right of the monarchy. He wanted to dismantle monarchy in this book. Monarchy was to be dismantled. Then Jacques Rousseau, he wrote a book on, he took this idea forward of John Locke. Aur isne aise bola ki there should be a social contract. Now what, there is a deep meaning of the term social contract. Social contract is an adjective used for democracy. Democracy ke andar kya hota hai? People choose their representative. So according to Jacques Rousseau, a social contract is a contract by which the society gives to the government. और जैसे आज हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ने हमारे प्राइम मिनिस्टर को, हमारे हमारे मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट को, हम लोग ने एक कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है टू मैनेज दिस सोसाइटी. सो दिस इज अ सोशल कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पीपल एंड द गवर्नमेंट, बिटवीन द पीपल एंड द रिप्रेजेंटेटिव्स. सो दिस वॉज वॉट एनविसर्ड बाय जॉर्जेक रोसियो. देन मोंटेस्क ने जो चीज़ बोली थी उसके बारे में आपको ऑलरेडी पता है. ही प्रपोज द डिविजन ऑफ पावर विद इन द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट को आपको पता होगा गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन्स होते हैं, द लेजिस्लेचर, द एग्जीक्यूटिव एंड द जुडिशरी. सो मोंटेस्क ही प्रपोज द डिविजन ऑफ पावर बिटवीन द थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट. एंड दिस टाइप ऑफ गवर्नमेंट वॉज पुट फॉरवर्ड इन टू USA आफ्टर द कॉलोनीज, द 13 कॉलोनीज डिक्लेयर्ड इंडिपेंडेंस फ्रॉम ब्रिटेन. सो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन एंड इट्स गारंटी ऑफ इंडिविजुअल राइट्स वॉज एन इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल फॉर पॉलिटिकल थिंकर्स इन फ्रांस. अमेरिका में जो चीज़ें हुई थी, इट वॉज लाइक अ वेक ऑफ डेवलपमेंट इन पॉलिटिकल थिंकर्स के लिए इन फ्रांस. एंड दिस टेबल इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. इन तीनों ने जो बोला था, ही जॉन लोके वॉन्टेड टू डिसमेंटल मोनार्की, ही वॉन्टेड टू एस्टेब्लिश डेमोक्रेसी, और दिस वॉज अबाउट द ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट, सेपरेशन ऑफ पावर. सो लेट्स टॉक अबाउट द एस्टेट्स जनरल. तो फ्रांस में उस टाइम पे एक पार्लियामेंट जैसा एक सिस्टम एग्जिस्ट करता था, विच वॉज अ पॉलिटिकल बॉडी विच वॉज नोन एज द एस्टेट्स जनरल. एंड इन द ओल्ड रेजाइम, अगर मोनार्क को डिसाइड वॉट एवर ही वॉन्टेड, लेकिन इफ ही वॉन्टेड टू चेंज द सिस्टम ऑफ टैक्सेस, तो उसको ये एस्टेट्स जनरल का मीटिंग बुलाना पड़ता था. और ये एस्टेट जनरल के अंदर तीनों एस्टेट के लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजते थे. नाउ द मेंबर्स ऑफ द फर्स्ट एंड सेकेंड एस्टेट, वो 300 मेंबर्स को भेजा. नाउ 1789 मई के अंदर, 5 मई 1789, लुई 16 उसने एक असेंबली ऑफ एस्टेट्स बुलाया. व्हाई? बिकॉज ही वांटेड टू प्रपोज न्यू टैक्सेस, क्योंकि उसको जो इकोनॉमिक क्राइसिस जो फेस कर रहा था उसकी वजह से ही वांटेड टू इंक्रीज द टैक्सेस. और पैलेस ऑफ वर्साई के अंदर सभी रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया. द फर्स्ट एंड सेकेंड एस्टेट्स, दे सेंड देयर 300 रिप्रेजेंटेटिव्स हु वर सीटेड इन रोज फेसिंग ईच अदर. तो वो उन दोनों को आगे बिठाया, रोज में आगे खड़ा रख, मतलब बिठाया उनको. एंड द 600 मेंबर्स ऑफ द थर्ड एस्टेट, दे हैड टू स्टैंड बैक, उनको पीछे खड़ा रखा. और उसके अंदर भी ओनली द रिच मेंबर्स वर अलाउड, द पीजेंट्स, आर्टिसंस, वुमेन, दे वर डिनाइड एंट्री इनटू द असेंबली. और उनके सिर्फ ग्रीवेंसेस, उनको जो भी दुख दर्द थे उनके, उसके कुछ 40,000 लेटर्स रिप्रेजेंटेटिव अपने साथ लेके आए थे ऑफ द थर्ड एस्टेट. फिर यहाँ पे क्या हुआ, एस्टेट में भले 300 मेंबर्स हैं और यहाँ पे भले 600 मेंबर्स हैं, लेकिन अगर वोट देना है तो ईच एस्टेट को एक वोट मिलेगा. ईच एस्टेट हैड ओनली वन वोट. दिस टाइम टू लुई 16, जब उसने ये मीटिंग बुलाया था, ही थॉट कि ये वो सेम प्रैक्टिस को कंटिन्यू करेगा. बट द मेंबर्स ऑफ द थर्ड एस्टेट, नाउ दे वर इन्फ्लुएंस्ड बाय द आइडियाज ऑफ जॉन जैक रोसियो बेस्ड ऑन द सोशल कॉन्ट्रैक्ट. सो दे डिनाइड दिस. उन्होंने बोला कि नहीं, हर एक मेंबर को वोट देना चाहिए. And the king rejected this proposal.
Because of this, the members of the थर्ड एस्टेट दे स्टेज्ड अ वॉकआउट फ्रॉम द असेंबली इन प्रोटेस्ट. वो लोग बाहर चले गए, उन लोग ने वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया. एंड इसके बाद कुछ हुआ था. जो हुआ था दैट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो. दिस इज द होमवर्क फॉर द डे. यू नीड टू आंसर दीज क्वेश्चंस. एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन मैंशन इट इन द कमेंट सेक्शन. प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.